तोता बहुत गर्मी से परेशान हो जाता है और बर्फ से एक छोटा सा महल बनाता है। वो महल ठंडा ठंडा होता है और तोता उसमें आराम से बैठ जाता है। लेकिन कुछ ही देर में धूप इतनी तेज हो जाती है कि बर्फ का महल पिघलने लगता है। तोता घबरा जाता है और उड़कर एक पेंगुइन के पास जाता है। पेंगुइन अपने आइसलैंड से कभी ना पिघलने वाली बर्फ लाता है। तोता फटाफट उस बर्फ से एक झूला बनाता है और झूले में झूलने लगता है। लेकिन पेंगुइन उदास हो जाता है। क्यों? क्योंकि तुमने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।